चल सिमरन, हम इस लड़की के दांतों के अंदर चलते हैं, देखते हैं इसके अंदर क्या होता है। अरे वाह, इतनी बड़ी चॉकलेट, इसे तो बड़े ही मजे के साथ खाऊंगी। ओए रूही, चल हम इस दांत के अंदर घर बनाकर फसल की खेती करते हैं, जिससे बहुत मजा आएगा। हे भगवान, अचानक से मेरे दांत में इतना दर्द क्यों हो रहा है? एक काम करती हूँ, पानी पीकर कुल्ला कर देती हूँ, जिससे दर्द हल्का हो जाएगा। ओए सिमरन, देख हमारी खेती कितनी बड़ी हो गई। अरे हाँ रूही। अरे यह दर्द तो रुक ही नहीं रहा, मैं पानी पी लेती हूँ। अरे वाह, हमारा घर भी बनकर कंप्लीट हो गया। अरे कहीं मेरे दांतों के अंदर गंदगी तो नहीं है? मैं इस सिक की मदद से दांतों को साफ कर लेती हूँ। अरे सिमरन देख, कितनी बड़ी सिक हमारे घर के अंदर आ गई, भाग यहाँ से। अरे डॉक्टर साहब देखो, मेरे दांत के अंदर कितना दर्द हो रहा है। अरे तुम्हारे इस दांत को उखेड़ना पड़ेगा। मैं अभी इस दांत को उखेड़ देता हूँ, जिससे तुम्हारा दर्द कम हो जाएगा। अरे सिमरन, अचानक हमारे घर के अंदर ये बवंडर कहाँ से आ गया जो हमें अपनी तरफ खींच रहा है। अरे वाह, मेरा दर्द खत्म हो